رونقی رمضان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم ناظرین السلام علیکم رونق رمضان کے ساتھ ایک بار پھر حاضر میں ہوں آپ کا میزبان انیق احمد خواتین و حضرات آج پاکستان میں 21واں روزہ ہے اور ہم یہ افطار ٹرانسمیشن کر رہے ہیں دنیا ٹیلی ویژن کے کراچی اسٹوڈیوز سے آج کا دن بہت اہم دن اسلامی تاریخ کا مسلمانوں کی تاریخ کا ہماری تاریخ کا آج یوم شہادت حضرت علی کرم اللہ وجہ سحر میں بھی ہم نے بات کی تھی بہت تفصیل کے ساتھ آج ہم اسی بات کو جہاں سلسلہ ٹوٹا تھا صبح سحر میں اسی کو لے کے آگے چلیں گے خواتین و حضرات انا مدینۃ العلم و علی بابہا سرکار دو عالم فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف علامہ اقبال فرماتے ہیں خواتین و حضرات من کنت مولا ہو فہذا علی مولا سرکار دو عالم فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس کا میں مولا ہوں اس کے علی مولا ہیں خواتین و حضرات مواخات کا وقت ہوتا ہے ہجرت کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی کرم اللہ وجہ کو اپنا بھائی بناتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اے علی تم دنیا میں بھی میرے بھائی ہو اور آخرت میں بھی میرے بھائی ہو خواتین و حضرات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اے علی مجھے تم سے اور تمہیں مجھ سے وہ نسبت ہے جو موسیٰ کو ہارون سے تھی فرق صرف نبوت کا ہے خواتین و حضرات آج ہم بات کریں گے حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شخصیت پر آپ کے فضائل پر آپ کے مناقب پر آپ کی شجاعت پر آپ کی ذہانت پر آپ کی قضاوت پر آپ کی سخاوت پر اور سیکھیں گے کہ صرف خراج عقیدت پیش کر دینا کافی ہوتا ہے یا یہ تعلیمات یہ شخصیات تو آفاقی شخصیات ہیں خواتین و حضرات ان شخصیات کی تعلیمات کو اپنے اندر کس طرح ہم انڈیل سکتے ہیں کس طرح ہم حرز جاں بنا سکتے ہیں ہم نام لیوا تو ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہ لیکن کیا ہم نے حضرت علی کرم اللہ وجہ کی سیرت سے کچھ سیکھا اور اسے اپنی زندگی کا حصہ بنایا اس پہ بھی ہم بات کریں گے خواتین و حضرات تشریف فرما ہے ہمارے ملک کے جید علماء محترم حافظ محمد سلفی صاحب ممتاز عالم دین جامعہ ستیاریہ کے محتمم پروگرام سے تشریف لاتے ہیں ہمارے اور ہم ہمیشہ سلفی صاحب سے سیکھتے ہیں آپ کے ساتھ تشریف فرما ہے محترم ڈاکٹر محسن نقوی صاحب ہمارے ملک کا بہت جانا مانا پہچانا و نام ممتاز دانشور پاکستان میں پڑھا پاکستان کے باہر پڑھا خواتین و حضرات پیام صبح جو ہم روزانہ پروگرام کرتے ہیں صبح 7 سے 8 رمضان کے علاوہ اس میں بھی آپ تشریف لاتے رہیں اور لاتے رہیں گے ہم ہمیشہ ڈاکٹر محسن نقوی صاحب کی جو بصیرت ہے اور جو بصارت ان سے ہمیشہ مستفید ہوتے رہتے ہیں پروگرام کا آغاز اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے میں درخواست گزار ہوں محترم قاری نجم مصطفیٰ سے کہ آیات ربانی کی تلاوت سے رونق رمضان کا آغاز کریں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا من الصلاة من
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير. آمنت بالله صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله قاری صاحب سبحان اللہ سلامت رہیے جزاک اللہ. خواتین حضرات سورہ جمعہ کی آیات قاری صاحب نے تلاوت کی. سورہ جمعہ قرآن کریم کا 62واں سورہ ہے اور آپ نے جو آیات تلاوت کی وہ 9, 10 اور 11. ترجمہ پیش کرنے کا شرف میں حاصل کرتا ہوں. مومنوں جب جمعے کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے تو خدا کی یاد یعنی نماز کے لیے جلدی کرو اور خرید و فروخت ترک کر دو. اگر سمجھو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے. پھر جب نماز ہو چکے تو اپنی اپنی راہ لو اور خدا کا فضل تلاش کرو اور خدا کو بہت یاد کرتے رہو تاکہ نجات پاؤ. اور جب یہ لوگ سودا بکتا یا تماشا ہوتا دیکھتے ہیں تو ادھر بھاگ جاتے ہیں اور تمہیں کھڑے کا کھڑا چھوڑ جاتے ہیں. کہہ دو کہ جو چیز خدا کے ہاں ہے وہ تماشے اور سودے سے کہیں بہتر ہے اور خدا سب سے بہتر رزق دینے والا ہے. خواتین حضرات گفتگو کا آغاز کریں گے ہم. تفصیلی گفتگو کا موضوع ہمارا شہادت حضرت علی کرم اللہ وجہ. آپ کے مناقب، آپ کے فضائل اور خاص طور پہ آپ کے فرمودات، آپ کے اقوال، آپ کے خطوط، گورننس کی بات ہم کرتے ہیں کہ گورننس نہیں ہو رہی آج کل بہتر. حضرت علی کرم اللہ وجہ ایک خط تحریر کرتے ہیں مالک اشتر کے نام، اس میں کیا نکات ہیں گورننس کے وہ بھی ہم رکھیں گے. اس وقت ہم جا رہے ہیں بریک کی جانب، واپس آتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک خواتین و حضرات، رونق رمضان میں ایک بار پھر خوش آمدید. تشریف فرمائے محترم حافظ محمد سلفی صاحب اور محترم ڈاکٹر محسن نقوی صاحب. آج خاص پروگرام ہم پیش کر رہے ہیں 21 رمضان شہادت حضرت علی کرم اللہ وجہ کے حوالے سے. ایک درخواست اور بھی ہے میری جو میں نے انٹرو میں نہیں کی. درخواست یہ ہے کہ آج جتنی کالز آپ کریں، اچھا سوالات رکھیں، اس میں محبت، اخوت، یگانگت، اپنائیت کی بات ہو. اور حضرت علی کرم اللہ وجہ آج ہمارے کہاں کہاں کام آ سکتے ہیں، آپ کی سیرت سے ہم کس کس طرح استنباط کر سکتے ہیں، اور آپ کے علوم اور آپ کے کردار کو حاصل کرنے کا، استنباط کرنے کا، سیکھنے کا آپ سے بہترین طریقہ کیا ہے، اس موضوع پہ ضرور کالز کیجئے اور علی سے اپنی محبت کا اظہار کیجئے. حضرت علی کرم اللہ وجہ. حافظ صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں. کعبۃ اللہ میں پیدائش اور مسجد میں شہادت، کیا رتبہ، کیا بلند مقام،
हजरत अली पर के मनाकिब और फजाइल से आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाह वस्सलात वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व बाद। बिलाशुबा काबतुल्लाह में विलादत और मस्जिद में शहादत, क्या इब्तिदा और क्या इंतहा, लेकिन इस इब्तिदा और इंतहा के दरमियान भी क्या क्या मकामात हैं कि जो हमारी तारीख बताती और सिखाती है कि हिजरत का मौका आ रहा है, सारा मक्का दुश्मन बना हुआ है, अगर उस वक्त कोई साथ दे रहा है तो हज़रत अली क्या आप मेरे बिस्तर पर सो जाएं, लोगों को ये पता चले कि मैं अभी यहाँ हूँ और मैं हिजरत सफ़र हिजरत पर रवाना हो जाऊँ, तो जान की बाजी की परवाह न करते हुए आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बिस्तर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रुकश होते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोहबत अबू बकर रवाना हो जाते हैं। यही नहीं, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को ये मनसब भी हासिल था कि कातिबान वही में आप सर फहरिस्त थे, वो वही जो अल्लाह की तरफ से जिब्राइल अमीन और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कम्युनिकेशन का सबसे अहम तरीन ज़रिया था और इस शरीयत के आने और कुरान के उतरने का सबसे बड़ा वास्ता था, उसको कलम मुबारक से तहरीर में लाना हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान थी। और किस प्यार और किस मोहब्बत के अंदाज़ में सुलह हुदैबिया में सुलह लिखी जा रही है और इब्तिदा होती है कि शुरू करो ये मुआहिदा मुहम्मदुन रसूलुल्लाह और सुहैल इब्न अमर नुमाइंदे मक्का के दरमियान तय पा रहा है। एतराज़ होता है, अगर हम आपको रसूलुल्लाह मान लें तो मामले ख़त्म, तो फिर मामला ही ख़त्म, हम तो तस्लीम नहीं करते। कहा कि तस्लीम नहीं करो लेकिन मैं अल्लाह का रसूल हूँ। कहा इसको भी आप नहीं मानते। कहा फिर, कहा यह जो लिख दिया है आपने कि मुआहिदा मुहम्मदुन रसूलुल्लाह और सुहैल इब्न अमर नुमाइंदा मक्का के दरमियान है, ऐसा नहीं है, यूँ कहिए कि ये मामला मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला और सुहैल इब्न अमर के दरमियान है। कहा बात तो वही है, तुम तस्लीम करो या ना करो। कहा मगर जो लिखा गया है उसे मिटाइए। हज़रत अली लिख रहे थे। कहा भाई रसूलुल्लाह को मिटा दो। कहा अल्लाह के रसूल, मैं तो आप पर ईमान लाया हूँ, आपका जानिसार हूँ, आपका खादिम हूँ, मेरे कलम में ये ताकत नहीं कि लफ्ज़ रसूल को मैं मिटा दूँ, अल्लाह ना कलम से ना जुबान से ना दिल से, मैं तो हर चीज़ से आपका शेदाई हूँ और आपको रसूल तस्लीम करता हूँ। कहा अली बहसु बहसे का वक्त नहीं, तुम ऐसा करो मुझे बताओ कि लफ्ज़ रसूल कहाँ लिखा है, कलम मेरे हाथ में दो, मैं फिरा देता हूँ, कैंसिल कर देता हूँ, मैं तो अल्लाह का रसूल हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये हज़रत अली हैं, अल्लाहु अकबर, ये हज़रत अली हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तमाम खुलफ़ाए अरबा के मनाकिब अपनी अपनी जगह मौजूद हैं, लेकिन जो मनसब जलील कातिब वही होने के नाते से और बिस्तर रसूल पर फुरकश होने के नाते से और दामाद रसूल बन जाने के नाते से और अल्लाह के रसूल का ये फरमा देना काफ़ी है कि अली मेरी और तेरी मिसाल तो ऐसी है कि जैसे मूसा और हारून अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम, लेकिन वो दोनों अल्लाह के नबी थे। मैं सिर्फ नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं, तुम मेरे नायब तो हो लेकिन नबूवत का मकाम तुम्हारे लिए नहीं है। ठीक है, सलफी साहब ने जो खास वाकया हिजरत की शब तलवारों के साए में बिस्तर पे सो रहे हैं और आप फरमाते हैं कि मुझे ऐसी मीठी नींद कभी नसीब ही नहीं हुई और मुझे यकीन था कि मैं जिंदा रहूंगा। क्यों? अल्लाह के रसूल ने फरमाया था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अमानतें उनके अहल को दे देना। मुझे पता था मैं सुबह उठूंगा, अमानतें मैं दूंगा, और अल्लाह के रसूल ने जो बात फरमाई है वो इसने खुदाबंदी के बगैर नहीं फरमाई है। डॉक्टर साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपके मनाकिब पे तो मौलाना ने खासी गुफ्तगु फरमाई। हम इससे पहले के दो तीन बातें अगर अर्ज करें तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम के खुतबा नजुल बलागा में 192 खुतबा नंबर 192 खुतबा कासिया कहलाता है, उसमें आपने, ये तो सब मुसलमानों को मालूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आप 6 साल के थे तो अपने
दामन तरबियत में आपको ले लिया था उठा, और उस खुतबे से पता चलता है कि ग़ारे हिरा में जब आप तशरीफ़ ले जाते थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम भी साथ हुआ करते थे। और वहाँ वो हज़रत अली अलैहिस्सलाम इस खुतबे मुबारक में फ़रमाते हैं कि रसूलुल्लाह रोज़ हिदायत का परचम मेरे लिए बुलंद करते थे, मुझे अपने सीने से चमटाते थे, मुझे अपनी खुशबू को सुंघाया करते थे, और मुझे इस तरह से इल्म को भराया करते थे जैसे कोई परिंदा अपने बच्चे को भराया करता है। और मैं आपके पीछे ऐसे ऐसे चलता था जैसे ऊँटनी का दूध छुड़ाया हुआ बच्चा एक उम्मीद में अपनी माँ के पीछे पीछे जा रहा होता है। और फिर आप कहते हैं कि फ़कत समय तो रन ना तन, मैंने एक चीख सुनी, फ़कुल तो मैंने पूछा या रसूलुल्लाह मा हाज़े ही रन्ना, ये चीख क्या है? तो आपने फरमाया कि हाज़े ही रन्ना तो शैतान, ये जो है शैतान की चीख है, कद ऐसा मिन इबादत ही, जिस वक्त वही नाजिल हुई तो उस वक्त मैंने ये चीख सुनी, मैंने पूछा किसकी चीख है, तो कहा कि ये शैतान की चीख है और वो आज अपनी इबादत से मायूस हो गया। तो इस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको भराया है इल्म जो है सुभानअल्लाह, जिस तरह से परिंदा। और आप इत्तबा की भी बात कर रहे हैं कि मैं इस तरह से आपके पीछे पीछे चलता था, इत्तबा असल में लफ्ज़ इत्तबा के लफ्ज़ी माने ही हैं पैरवी, नक्शे कदम पे चलना, कि जैसे ऊँटनी का बच्चा जो है दूध छुड़ाया हुआ बच्चा अपनी माँ के पीछे पीछे चलता है। फिर आप देखें कि जब दावत ज़ुल-अशीरा है जिसको तारीख़ तबरी ने बड़ी तफसील से बयान किया है, उसमें जब सब आपको झुटला देते हैं तो आप खड़े होते हैं, आप फरमाते हैं कि गो कि मेरी आँखें जो हैं वो उसमें आशोब चश्म है और मेरी टांगें अभी कमज़ोर हैं, लेकिन मैं आपका साथ दूँगा, मैं आपका साथ दूंगा। तो उस वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अंता अखी व वज़ीरी फ़ि दुनिया वल आखिरा, ए अली तुम दुनिया में भी मेरे भाई हो और आखिरत में भी मेरे भाई। डॉक्टर साहब गुफ्तगू रहेगी जारी, सुबहानअल्लाह सुबहानअल्लाह, जिस मकाम पर गुफ्तगू को आप लाएँ यहीं से हम आगे बढ़ाएंगे। इस पर हमें जाना है एक ब्रेक की जानिब, वापस आते हैं और हज़रत अली करमल्लाहु वजहो के फ़ज़ाइल मनाक़िब और आज हम उनसे किस तरह इस्तफादा कर सकते हैं तफसीली बात करेंगे अपने दोनों मौजूदा उलमा हज़रात से। आते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात, रौनक रमज़ान में एक बार फिर खुश आमदेद। तशरीफ़ फरमाए मोहतरम हाफिज़ मोहम्मद सलफ़ी साहब और मोहतरम डॉक्टर मोहसिन नक़वी साहब, 21 रमज़ान के हवाले से खुसूसी प्रोग्राम हम पेश कर रहे हैं आपकी खिदमत में, शहादत हज़रत अली करमल्लाहु वजहो। आपके इल्म में है कि रोज़ाना 6:03 पर हम कुरानदाजी करते हैं कंप्यूटर के ज़रिए और एक शख्स की खिदमत में 3 तोहफ़े पेश करते हैं। पहला तोहफ़ा होता है किताबों का सेट, दूसरा तोहफ़ा होता है डिजिटल कुरान करीम और तीसरा तोहफ़ा होता है उम्रे का टिकट पैकेज के साथ अना हाजी और दुनिया टीवी के इश्तराक से। ख़वातीन हज़रात, कल जो हमने सवाल रखा था आपकी खिदमत में उसका दुरुस्त जवाब और आज का सवाल, कल के सवाल के दुरुस्त जवाबात की कुरानदाजी 6:03 पर होगी। कल हमने सवाल ये रखा था कि हज़रत अली करमल्लाहु वजहो की शहादत रमज़ान के किस अशरे में हुई, सही जवाब 3रे अशरे। आज का सवाल नोट फरमा लीजिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब कदर को तलाश करो रमज़ान के आखिरी अशरे में। रमज़ान के आखिरी अशरे की किन रातों में? 3 ऑप्शंस। पहला ऑप्शन ताक रातों में, दूसरा ऑप्शन जुफ्त रातों में, तीसरा ऑप्शन हर रात में। सही ऑप्शंस आप रवाना करने के लिए टेलीफोन नंबर्स हैं हमारे 02134528061, 02134527009। हमारा ईमेल एड्रेस है rr@duniatv.tv और आप हमें कॉल कर हमें SMS कर सकते हैं 3031 पर RR लिखें, अपना दुरुस्त ऑप्शन लिखें और 3031 पर रवाना कर दें। ख़वातीन हज़रात, कुछ कॉल्स लेते हैं और उसके बाद सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जनाबे वाला, मैं मुजम्मिल आर्ज कर रहा हूँ राहुल पिंडी से। जनाबे वाला क्या सवाल?
सवाल मेरा इस तरह से, मैं आज का एक इतना अजीम दिन है जिन हजरत अली करम अल्लाह जो के पर बात हो रही है, तो उस हवाले से मैं चाहूंगा कि अगर थोड़ा सा दो तीन शेर में हजरत लामा इकबाल रहमतुल्लाह जरूर जरूर हजरत अली करम अल्लाह जो के बारे में है जी। वो फरमाते हैं, तो फिर मैं सवाल उस वक्त रखूंगा। अच्छा, वो फरमाते हैं कि हर के दानाए रमूज जिंदगी, हर वो जो जिंदगी के राज से आगाही रखता है, सिर इस्माई अली दान के चीज से उसे मालूम है कि हजरत अली करम अल्लाह जो के इस्मा का राज क्या है, यानी जो जिंदगी के राज से आगाही रखता है, ये उसकी शर्त लगा रहे हैं कि सिर्फ वो जानता है। और फिर वो फरमाते हैं कि फकर एक तलवार को नाम, उसका नाम देकर फरमाते हैं कि कब्जे में ये तलवार भी आ जाए तो मोमिन, या खालदे जांबाज है या हैदरे करार। और तीसरा शेर में उनका ये सुना रहा हूँ, वो फरमाते हैं कि जो इस वक्त दुनिया में सबसे बड़े दो भूत हैं उनका जिक्र फरमा रहे हैं, एक वतन और दूसरा दीन। वो कहते हैं कि बढ़ के खैबर से है मर जाए दीनो वतन, इस जमाने में कोई हैदरे करार भी है, यानी हजरत अली करम अल्लाह वजहू जैसा किरदार वाला कोई वजूद भी है। तो मैं ये चाहूंगा कि एक तो पहले उलमाए कराम से चाहूंगा कि वो फरमाएं कि ये जिंदगी के राज क्या हैं जिसकी वजह से हमें हजरत अली करम अल्लाह वजहू की हकीकत से आगाही हासिल हो। और फिर ये जो फकर है, ये तलवार जो किस तरह से फरमाई, वो कैसी चीज है कि जिसकी वजह से इन दो बुतों को तोड़ा जा सकता है, इसके बगैर इन बुतों से छुटकारा नहीं आ सकता जा सकता, जिसकी वजह से हम खुद तकसीम हुए हैं, तो हजरत अली करम अल्लाह जो इस वक्त हमें चाहिए। अच्छा, तो मुजम्मिल साहब, मुजम्मिल साहब, ये जो दो बुत हैं ये कौन कौन से बुत हैं? एक तो कौमियत का बुत, एक एक वतन का बुत, एक वतन का बुत है और दूसरा दीन का बुत है। एक वतन का बुत है, दूसरा दीन का बुत है। वो फरमाते हैं कि बढ़ के खैबर से है मार का सही बात है, जमाने में कोई हैदरे करार भी है। वाह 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 वाह। और ये कौम, कौम, नेशनलिज्म, कौमियत, इस पे क्या फरमाते हैं इकबाल कि इन ताजा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो पैरहन इसका है वो मजहब का कफन है। इस पर भी हम बात करेंगे। और इकबाल ये भी फरमाते हैं ना कि गुफ्तार सियासत में वतन और ही कुछ है, इरशाद नबूवत में वतन और ही कुछ है। इस पर भी हम बात करेंगे। सवाल बहुत अच्छे हैं, हम रखेंगे उलामा के सामने। कुछ कॉल और ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जनाबे वाला। सर टीवी की आवाज बंद कर दीजिए प्लीज। अनिल भाई खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र सर, फरमाइए क्या सवाल। अनिल भाई सबसे पहले आप बताएं आपकी तबीयत कैसी है? बेहतर है, अब बेहतर है, जरा सी बेहतर है, लेकिन आवाज क्लियर नहीं हुई अब तक। अच्छा अनिल भाई, एक तो मैं माशाल्लाह आज के प्रोग्राम के हवाले से एक तो हजरत अली इस्लाम का एक फरमान आप लोगों की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ जी, और एक सवाल है जी। जो फरमान है कि माशाल्लाह आप देखें आजकल के हमारे जाहिरी टिक टॉप के हवाले से, आप अली इस्लाम का फरमान है कि क़यामत के दिन जी तमाम अहाल धूल बन के उड़ जाएंगे सिवाय उन अमाल के जो खालिसतन अल्लाह के लिए अदा किए जाए। सुभान अल्लाह। और मेरा जो सवाल है कि आप जानते हैं कि अहले तशी और अहले सुन्नत भाई भी अक्सरियत जो है वो अलैह सलाम कहती हैं और कुछ तबका जो है वो रज़ा ताला अन्हु भी कहता है, मोहब्बत का इजहार। करमुला वजहों पे सब मुत्तफिक हैं। जी जी बिल्कुल। तो ये करमुला वजहों का लफ्जी माना क्या है, ये भी उलमा इकराम इस पर रोशनी डालते हैं। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा, ये बहुत अच्छा सवाल। ये अच्छा जवाब लेते हैं। पहला सवाल जो आया था बहुत अहम सवाल, जिसमें इकबाल के भी हवाले दिए गए, जिंदगी के राज जानता है इंसान ना, और अल्लाह ताला राजों से पर्दा हटाता है ये। लेकिन इससे हटकर जरा गुफ्तगू गाढ़ी हो जाएगी। हम वतन और ये दीन, इनके ताल्लुक से जो बात इकबाल फरमा रहे हैं उस पर हाफिज साहब कुछ बात फरमाएंगे? ये दो बुत है ना, एक वतन का बुत और एक जी। बात ये है कि अल हुब्बु लिल्लाह वल बुग्ज़ु लिल्लाह, इंसान की मोहब्बतें, चाहतें, रगबतें खालिसतन अल्लाह की ज़ात और जो अल्लाह की ज़ात से मुंसलिक हैं, यानी किताब अल्लाह, बैतुल्लाह, रसूलुल्लाह, दीनुल्लाह, उनके साथ होनी चाहिए अल्लाह की वजह से। दूसरी हदीस के अल्फाज हैं, मन अहब्ब लिल्लाह व अबग़ज़ लिल्लाह व आता लिल्लाह व मना लिल्लाह फ़कत इस्तकमल अल ईमान, जिसने अल्लाह की रजा के लिए मोहब्बत की और जिसने अल्लाह की वजह से किसी से नाराजगी मोल ली और जिसने किसी को दिया अल्लाह की वजह से
और जिसको किसी देने से उसको देने से मना किया सिर्फ अल्लाह के काज की वजह से, तो उसने अपने दीन की ईमान की तकमील कर ली। तो पता चला मोहब्बत के बहुत सारे शेप और पहलू हैं, लेकिन उनमें अगर इब्तिदाअन और इंतहाअन अल्लाह के नाते से मोहब्बत की जाए ठीक है, तो वो दीन है, ईमान है और यकीन है और इस्लाम है। लेकिन अगर यही मोहब्बत किसी और से इस तरह हो जाए कि उसके पलड़े में वो मोहब्बत का मुकाम ज्यादा चल जाए और अल्लाह की मोहब्बत कम हो जाए, या अल्लाह की मोहब्बत के मुकाबले में उसकी मोहब्बत गालिब आ जाए, बहुत अच्छी तो यहीं से बात खराब होती है। और इसकी वजाहत कुरान पाक ने इतने अच्छे अल्फाज में की है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कुल इनका नाबाउकुम वाबनाउकुम वाइख्वानुकुम वाज़वाजुकुम वाशिरतुकुम वाम्वालुन इक्तरफ्तुमुहा वतिजारतन तख्शौना कसादहा वमसाकिन तर्दौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि वरसूलिही वजिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसू हत्ता यातिय अल्लाहु बिअम्रिही वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फासिकीन। कुरान पाक में आठ वो चीज़ें गिनवाई गई हैं जो गालिबन इंसान मजबूर है उनसे मोहब्बत करने पर। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन इन मोहब्बतों में और अल्लाह की मोहब्बत में अगर बैलेंस नहीं रहा या अल्लाह की मोहब्बत के तनाजुर में इनसे मोहब्बत नहीं की गई, तो वहीं से ये हुक्म रब्बानी है कि तुम थोड़ी देर ठहर जाओ, अल्लाह का अज़ाब आया चाहता है इसलिए कि तुमने अल्लाह की मोहब्बत और गैर की मोहब्बत में फर्क नहीं किया। साहब बिल्कुल ठीक है, इसी इन बातों को लेकर आगे चलेंगे। और ख़वातीन हज़रात, मौजू हज़रत अली करमल्ला वजह की शहादत के हवाले से ये खसूसी प्रोग्राम आपके मनाकिब, आपके फजाइल और आपके फरमुदात, आपके अकवाल, आपके मकतूब तफसीली गुफ्तगु होगी। इस वक्त हमें जाना है ब्रेक की जानिब। ख्वातीन हज़रात, ब्रेक के दौरान वारिस ब्रेक से हम सुनेंगे, फिर न्यूज़ ब्रेक होगा, वापस आएंगे जहाँ सिलसिला कलाम टूट रहा है वहीं से हम बात का आगाज करेंगे। दिखा दे दोनों जहां के मालिक, अपना हरम दिखा दे दोनों जहां के मालिक, किस्मत मेरी जगा दे, किस्मत मेरी जगा दे दोनों जहां के मालिक। बरसों से आरज़ू है तैबा की जुस्तजू है, बरसों से आरज़ू है तैबा की जुस्तजू है, एक बार ही दिखा दे, एक बार ही दिखा दे दोनों जहां के मालिक। खुशबू करियाए जाम रख ले, इश्के नबी की खुशबू करियाए जाम रख ले, उल्फत में दिल बसा दे, उल्फत में दिल बसा दे दोनों जहां के मालिक।
से उकबा के हर अलम से दुनिया के हर सितम से उकबा के हर अलम से दामन मेरा छुड़ा दे दामन मेरा छुड़ा दे दोनों जहां के मालिक मेरे मौला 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 मेरे मौला मौला। رونقی رمضان.